الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير جیسے خطبے میں نے ایک آیت تلاوت فرمائی کہ ان اللہ عندہ علم الساعة. اس آیت کریمہ میں پانچ باتیں ہیں کہ اللہ رب العزت کہتے ہیں جس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں ہے. ان پانچ باتوں کے اندر مختصر میں شارٹ کر دیتا ہوں ان باتوں کو. ان پانچ باتوں میں ایک بات ایسی ہے جو میرا آج کا عنوان ہے. تو اس میں ایک قیامت ہے کہ کب آئیں گی, کس وقت آئیں گی, اس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. دوسرے نمبر پر بارش کب اور کہاں اور کتنی برسیں گی, اس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں. تیسرے نمبر پر ماں کے پیٹ میں لڑکا ہے یا لڑکی ہے, یہ چار مہینے سے پہلے بچے میں جان پڑنے سے پہلے یہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. چوتھے نمبر پر انسان کی موت کب آئیں گی, کس وقت آئیں گی, کہاں آئیں گی, اس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں ہے. یہ چوتھا نمبر میرا آج کا عنوان ہے. پانچویں نمبر پر کل انسان کیا کرے گا. بہت سی مرتبہ انسان بڑے بڑے پلان بناتا ہے کہ مجھے کل فلاں جگہ جانا ہے, مجھے کل فلاں یہ کام کرنا ہے, پوری پلاننگ بناتا ہے, ترتیب بٹھاتا ہے. اس کے باوجود ساری ترتیب ساری پلاننگ فیل ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے پیچھے کار جو ہے کار آمد کام کرنے والی جو ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نا, عرفت ربی بفسق العزائم, میں نے میرے رب کو میرے ارادوں کو ٹوٹتا ہوا دیکھ کر پہچانا ہے کہ اس کے پیچھے بھی کوئی ہے, اس کو توڑنے والا بھی کوئی ہے. میں ایک کل ایک پختہ ارادہ کرتا ہوں کہ کل میں ایک کام کروں گا, لیکن وہ کام نہیں کر پاتا تو یہ کام کے نہ کرنے پر اور یہ ارادے کے ٹوٹنے پر جو ذات کام کرتی ہے وہ اللہ کی ذات ہے. میں نے اس سے اللہ کو رب کو پہچانا ہے. تو پانچ باتیں ہیں جس کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں, اس میں سے ایک موت ہے. اور موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس کا سامنا ہر انسان کو ہونا ہے, ہر انسان کو کرنا ہی کرنا ہے, چاہے وہ ایمان والا ہو, چاہے وہ غیر ایمان والا ہو, چاہے وہ جوان ہو, چاہے وہ بچہ ہو, چاہے وہ بوڑھا ہو, چاہے وہ مرد ہو, چاہے عورت ہو, چاہے مالدار ہو, چاہے وہ غریب ہو, کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والا ہو, چاہے وہ انسان ہی کیا ہو, چاہے وہ جنات ہو, چاہے وہ جانور کیوں نہ ہو, حیوانات ہو, کسی بھی اعتبار سے جان رکھنے والی ذات ہے, جنس ہے, سب کو موت کا پیالہ پینا ہے. ہر ایک کو جو ہے موت کا گھٹ پینا ہی پینا ہے. کیونکہ ہمارے سامنے دنیا جو ہے یہ منظر دیکھتی بھی آ رہی ہے کہ اس کے پہلے بہت سارے لوگ آئے ہیں جنہوں نے اللہ کا انکار کیا ہے, کسی نے قیامت کا انکار کیا ہے, کسی نے جنت اور جہنم کا انکار کیا ہے, کسی نے آخرت کے قائم ہونے کا انکار کیا ہے, لیکن آج تک ایک بھی ایسا پیدا نہیں ہوا ہے جس نے موت کا انکار کیا ہو. کیوں؟ اس لیے کہ انکار کر ہی نہیں سکتا موت کا, کیونکہ بچہ اپنے گھر سے دادا کے جنازے کو اٹھتا ہوا دیکھتا ہے, بیٹا اپنے گھر سے باپ کے جنازے کو اٹھتا ہوا دیکھتا ہے اپنی آنکھوں سے, اور کبھی اتفاق ایسا بھی ہوتا ہے کہ باپ اپنے آنکھوں کے سامنے بیٹے کے جنازے کو اٹھتا ہوا دیکھتا ہے, تو کیسے انکار کرے گا؟ اس کا انکار کر ہی نہیں سکتا. الموت, حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ الموت لیس منہ الفوت, موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس سے کوئی بچ نہیں سکتا. اور اللہ سے ملنے کا یہی ایک واحد راستہ ہے. فرعون 400 سال تک اللہ نے اس کو حکومت عطا فرمائی, اور اتنی پاور والی حکومت تھی کہ وہ اپنے آپ کو پاور کو دیکھ کر اس کا یہ گمان اور یہ زعم بن چکا تھا کہ انا ربکم الاعلی, میں ہی رب ہوں. اللہ نے ایسی حکومت عطا فرمائی تھی, لیکن آخر میں کیا ہو گیا؟ موت آئی. بڑے بڑے بادشاہ آئے, سب کو اللہ نے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے. بڑے بڑے نبی آئے, سب کے سب دنیا سے چلے گئے. اگر اللہ پورے کائنات میں کسی کو زندہ چھوڑتے, کسی کو زندہ بچاتے, تو پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ بچاتے, لیکن اللہ نے ان کو بھی موت کا پیالہ پلا دیا, تو ہمہ شما کا کیا حال ہے؟ حضرت
इसराइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और फरमाया कि अल्लाह आपको बुलाते हैं, यानी आपके अब जाने का वक्त आया है, लेकिन आपको इख्तियार है कि अगर आप यहां रहना चाहते हैं तो रहें और अगर चलना चाहते हैं तो चले। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने प्यारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया था, लेकिन आखिर में कहा कि इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतुन, लेकिन प्यारे नबी जितना रहना है रह ले, लेकिन आखिर में तुम्हें भी मरना है। जब प्यारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत आई है, तब उसके बाद कौन है दुनिया में, उनसे बढ़कर कौन सी हस्ती है जो जिंदा रहेंगी। हर एक को मौत का प्याला पीना है, लेकिन जिस तरह से मौत अटल है ना, ये बात भी हकीकत है, ये बात भी अटल है कि मौत का वक्त कब है हम में से किसी को नहीं मालूम। हो सकता है कि बोलने वाला, हो सकता है कि सुनने वाले, ये जिंदगी का हमारा आखिरी दिन हो और ये आइंदा का सूरज हम देख ना पाए। ये बात भी बड़ी मशहूर है ना कि जो दुल्हा अपने शादी के जोड़े खरीदने बाजार में जाता है तो फरिश्ते उस दुल्हे को देखकर और उस नौजवान को देखकर मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि ये अपने निकाह का जोड़ा और निकाह के कपड़े खरीदने बाजार गया है और इसको तो पता भी नहीं कि उसी बाजार में उसके कफन का कपड़ा भी आ चुका है। होता है कई दफा ऐसा कि निकाह की तैयारी में लगे हैं लेकिन इंसान के उसी नौजवान की मौत की तारीख भी तय हो चुकी है। तो मौत से पहले और मरने से पहले मौत की तैयारी करना और आखिरत की तैयारी करना, ये हम सब के लिए बहुत ही जरूरी है। खुतबे में मैंने एक हदीस बयान फरमाई थी कि अल कईसु मन दान नफ्सहु व अमिल लिमा बाद अल मौत। हमारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स, पहले तो इस हदीस का तर्जमा सुनाता हूँ कि अकलमंद शख्स वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत से पहले मौत की तैयारी करे। मरने के बाद वाली जिंदगी के लिए जो आमाल काम आने हैं, जो जिंदगी हमारे सामने है, उसकी तैयारी मरने से पहले करे। तो आज जो माहौल चल रहा है, अगर दुनिया वाला कोई कहता है कि फुला शख्स कितना अकलमंद है कि माशाल्लाह उसने इतनी कम उम्र के अंदर इतनी तरक्की कर ली, घर बना लिए और बिल्डिंगें बना ली और अपने कारोबार को सेट किया, तो ये दुनिया वालों की नजर में ये शख्स अकलमंद है। लेकिन हमारे अल्लाह के रसूल, हमारे प्यारे हबीब, हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको अकलमंद कहा है वही अकलमंद है। और अल्लाह के रसूल ने अकलमंद की निशानी क्या बताई है कि जो रोजाना अपने नफ्स का मुहासबा करे, रात होने के बाद सोने से पहले चंद मिनट के लिए अपने दिल को टटोले कि आज दिन भर में मैंने अपनी जबान से कितनों को झूठ बोला है, अपनी जबान से कितनों को तकलीफ पहुंचाई है, कितनों को धोखा दिया है, अल्लाह की कितनी नाफरमानी की है, अल्लाह को कितना नाराज किया है, नमाजी मेरी कितनी कजा हो गई, रोजे मेरे कितने छूटे हैं, ये जिंदगी का मुहासबा करे, दिन भर का मुहासबा करे। तो ये करने से क्या होगा, हमारे दिल के अंदर एक नदामत की कैफियत पैदा होगी और आइंदा उससे बचने की एक कैफियत पैदा होगी और अल्लाह से तौबा की तौफीक मिलेगी और हो सकता है कि अल्लाह से माफी मांगेगा और अल्लाह से कहेगा कि अल्लाह हो सकता है कि मेरी रात ये आखिरी जिंदगी की रात हो और कल का सूरज देखना मुझे नसीब ना हो। तो अगर इस तरह से अगर हम जिंदगी गुजारेंगे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि यह शख्स अकलमंद है। तो आज की जो महफिल है ये मौत के ताल्लुक से है, मौत की तैयारी के ताल्लुक से है। मरने से पहले हम सबको तैयारी करने की ज़रूरत है, मौत कभी भी आ सकती है, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। और ये कसरत अमवात का ज़माना चल रहा है, हर रोज़ सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर, फेसबुक पर जो है, सुबह सवेरे जब फेसबुक और व्हाट्सअप जब खोलते हैं तो डर लगता है खोलने के लिए, कहीं ऐसा अचानक कोई मैसेज ना आ जाए। हर रोज़ किसी ना किसी का मैसेज है कि अफसोसनाक खबर, अफसोसनाक पैगाम और इंतहाई अफसोसनाक खबर आई है कि फुला का इंतकाल हो गया। हर रोज किसी ना किसी के इंतकाल की खबर आती है, चाहे वो इंतकाल की खबर किसी अल्लाह वाले की है, किसी उलमाए इकराम की है, किसी मर्द की है, किसी जवान की है, किसी बूढ़े की है, लेकिन हर रोज ये खबरें आती है। अब इमाम होने के हिस्से से हम अपनी बिसात के एतबार से हम देखते हैं, रोजाना कब्रस्तान में जाके जनाजे की नमाज पढ़ाना पड़ता है। कभी 23 साल की उम्र का नौजवान है, कभी 40 साल की उम्र को पहुंचा हुआ एक नौजवान है, आधेड़ साल की उम्र को पहुंचा हुआ एक शख्स है, 50 साल, कोई बूढ़ा है, कोई मर्द है, कोई औरत है, जनाजे पढ़ाते हैं कसरत से जनाजे, अभी चंद महीनों के अंदर तो कसरत से जनाजे पढ़ाने में आ रहे हैं।
तो इससे पता चलता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि कयामत से पहले पहले कसरत अमवात का जमाना होगा, लोगों की मौतें कसरत से होंगी, भले वो डॉक्टरों की साजिश हो या जमाने की जो है बेएहतियाती हो। तो ये तो एक बहाना है, इदा जा अजलहुम फला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तकदिमून। कुरान तो कहता है कि जब मौत मुकर्रर होती है और जब मौत मुतय्यन होती है तो ना एक लम्हा आगे जाती है ना एक लम्हा पीछे जाती है। जब अल्लाह ने किसी को बचाने का इरादा किया तो सारी दुनिया के डॉक्टर मिलकर भी अगर उसको मारना चाहे तो नहीं मार सकते, और जब अल्लाह ने मारने का इरादा किया तो सारी दुनिया के डॉक्टर भी अगर उसको बचाना चाहे तो नहीं बचा सकते। इसलिए कि जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है। ये तो एक बहाना है, एक्सीडेंट से मरना, खुदकुशी से मरना, हॉस्पिटल में लेकर गए, दवाखाने लेकर गए, इसके लिए वो मर गया, अगर दवाखाने न लेकर जाते घर पे रहता तो नहीं मरता। ये बातें हमारे जो है ये ईमान को कमजोर करने वाली बातें हैं, ये अल्लाह पर तवक्कुल के खिलाफ वाली बातें हैं। इसलिए कि डॉक्टर के हाथ में मारना नहीं है, जिंदगी और मौत की देने की ताकत ये सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। इसीलिए कब बुलावा आ जाए, कब अल्लाह की तरफ से आ जाए, और अगर बुलावा आ भी गया तो ये कोई डरने वाली बात नहीं है। इसलिए कि आखिरत और ये जन्नत और अल्लाह से मुलाकात ये दुनिया से बेहतर है। ये दुनिया जुदाई की जगह है, यहाँ पर जो भी आता है वो जाने के लिए आता है, रहने के लिए ना आज तक कोई आया है और ना कोई आएगा। और इसलिए कि हमने अपने आबा व अजदाद को दुनिया से जाता हुआ देखा है और हमारी नस्लें भी हमें भी जाता हुआ देखेंगी, क्यों ना फिर हम जिस जगह पे हमें हमेशा रहना है जैसे आखिरत है वहां पर हमें हमेशा रहना है, तो क्यों ना हम उसकी तैयारी पहले से करें और वहीं पर जाने की जो है फिक्र करें। जैसे होता है ना, इंसान एक जगह पर किराए के मकान में रहता है और एक जगह पर दूसरी जगह पर अपने जाती मकान के लिए एक जमीन लेता है और वहां पर बांधकाम शुरू कर देता है, कंस्ट्रक्शन वहां पर शुरू कर देता है, तो दिन में 10-10 मरतबा वहां पर जाकर चेक करता है काम बराबर चल तो नहीं रहा है और क्या क्या हालचाल है, पानी तो बराबर नहीं हो रहा है, ईंटें बराबर तो है, सीमेंट बराबर तो है, ये सारी चीजें वहां जाकर जो है देखरेख करता है। क्यों? इसलिए कि उसके दिल में ये चीज और ये ख्याल में ये चीज होती है कि मैं किराए के मकान में तो चंद दिन रहने वाला हूं, मुझे उसके बाद तो हमेशा वहां रहना है। तो वहां रहने के लिए हम इतना बार बार जाते हैं, फिक्र करते हैं, सोचते हैं ताकि कोई वहां जाने के बाद परेशानी ना हो रहने के लिए, हालांकि वो घर भी हमेशा के लिए नहीं है, वो घर भी वक्ती है। तो क्यों ना हम फिर जिस जगह पर हमें हमेशा रहना है आखिरत में, वहां के लिए कितनी मेहनत करने की जरूरत है, कितनी फिक्र करने की जरूरत है और अपने आमाल को सुधारने की जरूरत है। जिस तरह से हम दुनियावी किसी नए फ्लैट में जाने के लिए रहने के लिए वहां पर बार बार जाते हैं और उसको देखते हैं और कोशिश करते हैं कि अच्छा बने ताकि तकलीफ ना हो, तो ऐसे कब्रिस्तान में हमारा एक प्लॉट जो है बुक है। कोई चाहे या न चाहे, कोई बुक करे या ना करे, वो तो ऊपर से क्या है, कब्रिस्तान में हमारा एक प्लॉट बुक है। मरने के बाद उसी प्लॉट में तुमको क्या किया जाएगा, हम सबको वहां पर दफनाया जाएगा। तो इसके लिए कब्रिस्तान में भी जाया करे, कब्रिस्तान में जाकर जो है कब्रिस्तान में जाकर कब्रों को देखा करे, तो इससे क्या होगा, दुनिया की मोहब्बत खत्म हो जाएंगी और ये यकीन दिल में आएगा। यकीन तो है ही, वो यकीन पुख्ता हो जाएगा कि जब आज इनका नंबर है कल हमारा भी नंबर आएगा। जैसे कब्रिस्तान में जाने के बाद वो मुर्दे कहते हैं ना कि ए आने वालों, जैसे आज तुम हो वैसे ही कल हम थे, लेकिन याद रखो कि कल भी तुम ऐसे ही होंगे, हो जाओगे जैसे कि आज हम हैं। इसीलिए मौत की तैयारी करना बहुत जरूरी है। अभी आज के क्लिप में बहुत सी मरतबा मैंने कहा कि मौत की तैयारी, मौत की तैयारी। तो ये मौत की तैयारी क्या होती है? क्या इंसान बैठकर मौत की तैयारी करने के लिए कोई मशीन लाया जाए और कोई ऐसा कोई काम किया जाए जिसके वजह से मौत की तैयारी हो जाए? नहीं, मौत की तैयारी क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी हमारे सामने गुजारी और गुजार कर उम्मत को एक पैगाम दिया है कि दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं, ये जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाह तमाशा नहीं है। अच्छे अच्छे दुनिया में आए हैं, वो दुनिया से चले गए। तो मौत की तैयारी करने का मतलब ये है कि हम अल्लाह को राजी करने वाले काम करें, अल्लाह के फरमा बरदारी वाले काम करें। जिस काम को करने को अल्लाह ने कहा है वो काम करेंगे, जिस काम के न करने को अल्लाह ने कहा है वो काम नहीं करेंगे। नमाजों का अहतमाम करेंगे, रोजों का अहतमाम करेंगे, जक़ात अगर हम पर फर्ज है तो जक़ात की अदायगी का अहतमाम करेंगे। अगर अल्लाह ने हम पर हज फर्ज किया है, अल्लाह ने इतना माल दिया है, तो सबसे पहले नंबर पर हरमैन शरीफैन का दीदार करेंगे, उसकी ज़ियारत करेंगे और उसका सफर करेंगे और हज अदा करेंगे। और अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जैसे बालिग होने के बाद
15 साल के बाद मर्द हैं, तो 13 साल के बाद अगर औरत हैं, तो बालिग होने के बाद नमाज फर्ज हो जाती है, तो नमाज के फर्ज हो जाने के बाद नमाज का पढ़ना जरूरी है, नमाज छोड़ेंगे तो गुनाह होगा। तो अभी लॉकडाउन के हालत में बहुत सारे नौजवानों में, बहुत सारे लोगों में नमाज के एतबार से गफलत पाई जाती है। बैठे हुए रहते हैं होटलों में और ऑटो रिक्शा के अंदर और गाड़ियों पर और ऑटो के अंदर बैठकर अपने वक्तों को जाया करते हैं, नमाजों का अहतमाम नहीं करते, नमाजों को छोड़ देते हैं और छोड़ने का एहसास भी नहीं। मस्जिदें बंद है तो नमाजें माफ नहीं है, नमाज फर्ज है, जिंदगी के आखिरी सांस तक नमाज फर्ज है। घरों में नमाज पढ़े, घरों में जगह तो है ना, घरों के अंदर नमाज पढ़े। अगर जमात बनने की शक्ल है तो जमात बनाकर नमाज पढ़े, अगर जमात बनने की शक्ल नहीं है तो इनफरादी तौर पर नमाज पढ़े और अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह मसाजिद को खोल दे, मकातिब और मदारिस को खोल दे, खानकाहों को अल्लाह खोल दे। ए अल्लाह, ये हमारी बदअमलियों की वजह से अल्लाह तू नाराज हो गया, इसके नतीजे में अल्लाह मस्जिदें बंद है। वरना दुनिया की किसी ताकत में मस्जिदों को बंद करने की हिम्मत नहीं थी, कि दुनिया की किसी चीज में भी मस्जिदों को बंद करने की ताकत नहीं थी। अल्लाह की मर्जी के बगैर अल्लाह के घर को कोई बंद नहीं कर सकता। जब अल्लाह की मर्जी इसमें शामिल हाल है तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह हमसे नाराज है। अल्लाह को राजी करने की कोशिश करे, अल्लाह को मनाने की कोशिश करे, अल्लाह से अपनी जिंदगी की गुनाहों की माफी मांगे, अल्लाह से तौबा करे। ए अल्लाह, पिछली जिंदगी पर मैं अपनी नदामत करता हूं, अल्लाह तौबा करता हूं, अल्लाह मुझे माफ कर दे। अल्लाह की कसम, एक दफा अल्लाह के सामने कह दो अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह की कसम अल्लाह तुम्हारी पिछले सारी जिंदगियों को माफ कर देंगे और अल्लाह किसी से कहेंगे भी नहीं। और जिस रजिस्टर में तुम्हारे नाम आमाल को लिखा गया था, जिस रजिस्टर में हमारे आमाल को, गुनाहों को लिखा गया था, अल्लाह उस जगह से नामे आमाल को, उस गुनाह को मिटा देंगे और आइंदा जिंदगी अल्लाह के सामने नेक बनकर, सच्चे बनकर और अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे ना इंशाअल्लाह। और मैं भी इरादा करता हूं कि अल्लाह मुझे भी नेक बनाए और अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और आप भी इरादा करें कि आप भी जो है अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने की जो है कोशिश करेंगे। और जो है अभी मौत का तस्करा छिड़ाई है, मौत का टॉपिक जो आज का उनवान है, तो इस ताल्लुक से बहुत से मसाइल हैं उम्मत में। जैसे मरने के वक्त के हालात है, सकरात के आलम है, सकरात के आलम के वक्त में लोग परेशान हो जाते हैं कि क्या करना है, तो अजीब व गरीब हरकतें करते हैं, गलत तरीके इख्तियार करते हैं। और जो मरने वाला है, मरने वाले के करीब बैठकर हंसी मजाक चल रही है, मरने वाले के करीब बैठकर दुनियावी बातें चल रही है, मरने वाले के करीब बैठकर जो है उसको अगर बाज दफा ऐसा मौका आता है कि डॉक्टर लोग आकर बताते हैं कि इनकी गारंटी नहीं है, जब रिश्तेदारों को बता दिया गया कि इनकी गारंटी नहीं है, तो अब रिश्तेदारों को चाहिए कि मरने वालों को जो है उसके कान में बात डाले कि डॉक्टरों ने ऐसा कहा है, ताकि वो मरने से पहले कलमा पढ़े, अगर किसी का कर्जा है तो उसकी वसीयत करे और अपनी गुनाहों की माफी मांगे, अल्लाह के सामने तौबा करे। अगर उसको ये बता दिया जाए तो हो सकता है कि वो ये काम करे। उसको छुपाया जाता है और झूठी तसल्ली दी जाती है कि फिक्र करने की कोई बात नहीं, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है और इंशाल्लाह तुम तो अपने पोतों को देखोगे, पोतों की शादी देखोगे, पोतों के पोतों की शादी देखोगे, ऐसी झूठे तसल्ली दी जाती है। ये झूठी तसल्ली देना जायज़ नहीं है, नहीं देना चाहिए। उनको बता दिया जाए और उनके सामने जो है, अगर ये सोचने और समझने की भी कैफियत में नहीं है, हालत में नहीं है, तो उनके सामने जो है बहुत सारी गलतियां हैं। अभी उसके तफसील में नहीं जाता क्योंकि वो आइंदा मजलिस में इंशाल्लाह उसको बयान करना है। तो ये सकरात की हालत है। इसके बाद मरने के बाद जो है मैयत के पास बैठकर जो गलत बातें, गलत काम होते हैं, खुराफात होती है, रस्म रिवाज होते हैं, उन बातों पर भी जो है तस्करा करना है, उन बातों को भी आपके सामने तफसीलन बयान करना है। फिर इसके बाद गुसल का मसला है और कफन का मसला है, उसके बाद जनाजे की नमाज का मसला है, जनाजे की नमाज कौन पढ़ाएगा और किसको कौन पढ़ाना अफजल है रिश्तेदार का, और इसी तरह मरने के बाद कफन दफन का मसला है, दफनाने का तरीका क्या है, और दफनाने के बाद वारिसीन विरासत का मसला है, वारिसीन को क्या करना चाहिए, मरने वाले के बाद वारिसीन की क्या जिम्मेदारी आती है जो मरने वाले के लिए, मरने के बाद उसके लिए फ़ायदा मंद हो। तो उम्मत में इसमें भी बहुत सारे खुराफात होते हैं, बहुत सारी जो है गलत चीज़ें राइज हो चुकी हैं, ये कम इल्मी की वजह से या ला इल्मी की वजह से या जहालत की वजह से उम्मत गुमराही की तरफ जा रही है। ये बहुत सारी बातें हैं, इंशाअल्लाह आपके सामने मुख्तसर अंदाज में, ये पहला मरतबा मौका था इसके लिए तफसीलन बयान करना पड़ा, माफ़ी चाहता हूँ। तो
वक्त निकाल कर देखें और ख़ुद भी अमल करने की कोशिश करें और दूसरों तक पहुंचाने की भी कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौत से पहले मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ज़िंदा रखे मुझे भी, आपको भी और हम सबको। अल्लाह ज़िंदा रखे, ईमान पर रखे, और जब ज़िंदगी का आखिरी वक्त आए तो अल्लाह ईमान के साथ बुला लें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।